हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे। आपको देखना है और फॉलो करना है और वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में काफ़ी ऑप्शन ओपन होंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड। आपको साउंड पे क्लिक कर लेना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखना है, तो आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक कर लेना है। वैसे आपको काफ़ी रिंगटोन देखने को मिलेंगे, तो आपको अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करना है। जो भी आपको रखना है आप अपने हिसाब से सेट कर लेंगे। किसी एक आपको चेक कर लेना, जो भी आपको रखना है आप अपने हिसाब से सेट करके और अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करेंगे। तो इसी प्रकार आपको अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन इनेबल करना है। आई होप अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।